जनरेशन को आपने बोलते हुए सुना होगा, यार मैं बहुत डिप्रेशन में हूँ, मुझे बहुत टेंशन है, मुझे तंग मत कर। लेकिन वो इसके पीछे का कारण नहीं जानते। आजकल की न्यू जनरेशन ना तो अच्छा भोजन करती है, ना अच्छी बातें सुनती है, ना अच्छी बातें करते हैं और ना ही अच्छी चीज़ें देखते हैं। जब आपकी एक भी इंद्रिय शुद्ध नहीं तो आप शांत कैसे रह सकते हो? आप दुखी ही रहेंगे ना।